everyone and welcome back to this YouTube channel that is CV Forensics. So friends, इससे पहले वाले वीडियो में हमने बात करी थी जो बोल्ट एक्शन होता है वो क्या होता है एंड उसके साथ में मैंने आपको एक छोटा सा क्लिप हमारे टेलीग्राम चैनल एंड फेसबुक पेज पर भी शेयर किया था. सो आई होप आप सभी ने देख लिया होगा एंड वहाँ से आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा उसकी जो प्रॉपर फंक्शनिंग होती है वो किस तरह से होती है. ठीक है, सो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लीवर एक्शन के बारे में. जो लीवर एक्शन होता है वो क्या होता है, किस तरह से वर्क करता है, इसको भी पूरा हम बहुत अच्छे से इमेज की हेल्प से समझने वाले हैं. ठीक है, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हम अपने आज के टॉपिक को एंड देख लेते हैं लीवर एक्शन क्या होता है. अगर हम बात करें लीवर एक्शन की तो ये एक तरह का फायर आर्म का एक्शन होता है जिसमें एक तरह के लीवर का यूज़ करा जाता है. ये जो आपका लीवर होता है ये ट्रिगर के अराउंड प्रेजेंट होता है. जो ट्रिगर होता है, ट्रिगर का जो ट्रिगर गार्ड होता है, तो यहाँ पर ट्रिगर गार्ड का काम करता है ये लीवर. ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है, ट्रिगर गार्ड का जो काम करता है वो आपका ये लीवर ही करता है. एंड टू लोड fresh cartridge into the chamber of the barrel and to remove the empty cartridge case from the chamber of the barrel. ये दोनों ही काम होते हैं आपके लीवर एक्शन के. ठीक है, सो यहाँ पर जो लीवर प्रेजेंट होता है जब आप उसको पूरा हैंडली मैनुअली ऑपरेट करते हैं अपने हाथ का यूज़ करते हुए, तो वहाँ पर आप अगर उसको मूव करते हैं आगे पीछे जैसे भी मूव होता है उसमें, तो उसकी वजह से आपका जो चैम्बर होता है उसको अगर आपको लोड करना है या फिर आपको उसको अनलोड करना है, तो ये दोनों ही काम करने के लिए लीवर एक्शन आपका यूज़ किया जाता है. ठीक है, तो ये तो हो गई आपकी एक बेसिक सी डेफिनेशन के बारे में कि जो लीवर एक्शन होता है वो बेसिकली होता क्या है. अभी हम आगे मूव करते हैं एंड यहाँ पर देख लेते हैं जो लीवर एक्शन वाले फायर आर्म्स होते हैं वो किस तरह से दिखते हैं. ठीक है, जैसे प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था बोल्ट एक्शन वाले वीडियो में कि आपका बाकी का जो फायर आर्म रहता है वो सेम टू सेम रहता है, उसमें कोई खास चेंजेस नहीं होते हैं. जो आपका मेन चेंजेस होते हैं वो आपके इतने पोर्शन में होते हैं. दैट मीन्स जहाँ पर आपका पूरा का पूरा फायरिंग करने का मैकेनिज्म प्रेजेंट होता है, जहाँ से आप ट्रिगर को पुश करते हो, ट्रिगर को पुल करते हो, वो सारी की सारी जहाँ पर फिनोमेना होता है फायरिंग का, जहाँ से फायरिंग आपकी स्टार्ट होती है तो वो आपकी इसी पोजीशन से स्टार्ट होती है. तो जो आपका चेंजेस होते हैं एक्शन के, अलग अलग टाइप के एक्शन के, तो वो आपको इसी पोजीशन पर, इसी लोकेशन पर देखने को जनरली मिलता है. ठीक है, अगर हम बात करें लीवर एक्शन की वर्किंग की, इन लीवर मैकेनिज्म अ हैंडल इज फिक्स्ड बिलो द ट्रिगर एंड एक्ट्स एज द ट्रिगर गार्ड इन नॉर्मल पोजीशन. जो आपका लीवर इसमें अटैच रहता है वो एक तरह से आपके ट्रिगर गार्ड का काम करता है एक नॉर्मल कंडीशन में. बाकी इसका यूज़ करते हुए आप अपने फायर आर्म को लोड या फिर अनलोड भी कर सकते हैं. ठीक है, यहाँ पर आप इस इमेज में देख पा रहे होंगे, यहाँ पर ये वाला जो आपका एक पोर्शन आपको दिख रहा है ये होता है आपका लीवर. यहाँ पर आप देख रहे हैं ये है आपका ट्रिगर. ठीक है, तो ये जो आपका लीवर है, ये जो आपका ट्रिगर है, तो ये ट्रिगर को गार्ड करने के लिए, गार्ड का मतलब जो होता है, जो आपका ट्रिगर होता है उसको कवरिंग की रिक्वायरमेंट होती है. तो उसको कवर करने के लिए, उसको गार्ड करने के लिए यहाँ पर जो एक, वैसे जनरली आपने देखा होगा कि इस तरह से ट्रिगर के अराउंड एक ट्रिगर गार्ड प्रेजेंट होता है, लेकिन यहाँ पर उसका जो काम कर रहा है ट्रिगर गार्ड का वो ये आपका लीवर ही करता है. ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम देखें तो ये जो आपका ट्रिगर गार्ड होता है इसमें दो तरह के मूवमेंट होते हैं. एक तरह का आगे का ऐसा, दूसरा मूवमेंट होता है इस तरह का. तो इसमें जनरली आपके दो तरह के मूवमेंट देखने को मिलते हैं. ठीक है, इसी फायर आर्म में आप देखेंगे तो ये आपकी बैरल है. इस बैरल के नीचे साइड में यहाँ पर एक रॉड अटैच होती है. जैसे कि आपने मैगज़ीन्स देखी होंगी, अगर हम नॉर्मल एक मैगज़ीन की बात करें तो कुछ इस तरह की आपकी मैगज़ीन होती है एंड यहाँ पर आपकी स्प्रिंग अटैच होती है एंड यहाँ से आपको एक एक करके आपका जो कार्ट्रिज होता है उसको इसमें प्लेस करना होता है. जब आप एक एक करके इसमें अपने कार्ट्रिज को प्लेस करते हैं तो ये जो आपकी स्प्रिंग होती है ये नीचे की तरफ प्रेस होती है एंड ये इतना कंप्रेस हो जाती है कि यहीं पर सारी की सारी इतने से प्लेस पर ही आपकी पूरी अटैच आपकी फिक्स हो जाती है. बाकी के जितने कार्ट्रिजेस होते हैं आप उसको यहाँ पर प्लेस कर देते हैं एंड आपकी जो स्प्रिंग होती है वो नीचे की तरफ फिक्स हो जाती है. ठीक है, एंड जैसे जैसे आप फायरिंग करते जाते हैं तो ये ऑटोमेटिकली स्प्रिंग जो होती है इसको पुश करती है, जो आपकी आगे वाली कार्ट्रिज होती है फिर वो दूसरी को, फिर वो दूसरी को, एंड इस तरह से जो आपकी सबसे ऊपर वाली कार्ट्रिज प्लेस होती है वो अपनी चैम्बर में पहुँच जाती है. ठीक है, तो जो मैगज़ीन होती है उसका कुछ इस तरह से वर्किंग रहती है. तो अगर हम इसी तरह से लीवर एक्शन की बात करें तो यहाँ पर आपकी जो ये आप देख रहे हैं ये आपकी बैरल है
बैरल के जस्ट नीचे साइड में एक तरह का रॉड प्रेजेंट होता है। इस रॉड में आपकी ये इस तरह से यहाँ पर आप देख रहे होंगे, ये आपकी स्प्रिंग अटैच है। इस स्प्रिंग में ही मतलब ये एक तरह से मैगज़ीन का ही काम कर रहा है, जहाँ पर आपको अपने कार्ट्रिज को रखना होता है। यहाँ पर जो आपकी कार्ट्रिज रहती है ये कुछ इस तरह से रखी जाती है, जैसे कि आप यहाँ पर डायग्राम में देख सकते हैं। ये आपकी कार्ट्रिज है, ये आपकी स्प्रिंग यहाँ पर अटैच है, ठीक है। तो यहाँ पर जब ये आपकी स्प्रिंग उतना ज़्यादा कंप्रेस्ड नहीं है इस टाइम पर, इसको जो है और ज़्यादा कंप्रेस करके हम यहाँ पर कई सारी कार्ट्रिज को यहाँ पर हम फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कार्ट्रिज को हाउस करने के लिए, कार्ट्रिज को रखने के लिए, कार्ट्रिज को स्टोर करने के लिए यहाँ पर आपके बैरल के नीचे थोड़ा सा प्लेस रहता है, ठीक है। इसका जो अटैचमेंट होता है ये आपके लीवर से रहता है, जिसमें क्या होता है जब आप लीवर को आगे या पीछे साइड में करते हैं तो ये जो आपकी रॉड होती है इसमें भी मूवमेंट होता है। इसमें क्या रहता है, इसके साथ में एक और रॉड अटैच रहती है। वो क्या करती है, यहाँ पर जो आपकी आखिरी वाली कार्ट्रिज होती है उसको ऊपर की साइड में लेकर जाती है। मतलब कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपकी ये कुछ रॉड अटैच है। ये वाली रॉड जब आप इसको मूव करते हैं, जो आपका लीवर होता है जब आप उसको मूव करते हैं तो ये रॉड यहीं से यहाँ पर अटैच हो जाती है। एंड यहाँ पर क्या रहता है, ये वाली कार्ट्रिज इस पर आ जाती है। एंड फिर जब आप वापस से इसको करते हैं तो ये वाली कार्ट्रिज आपके रिमूव हो जाती है एंड ये आपका ऊपर की तरफ प्लेस हो जाता है। तो कुछ इस तरह से ये काम करता है। एंड जब आप इसको आगे की तरफ मूव करते हैं तो इसमें क्या होता है, जो आपकी कार्ट्रिज होती है वो आपकी चैम्बर से एम्प्टी कार्ट्रिज केस बाहर निकल जाती है। एंड जब आप इसको पीछे की तरफ मूव करते हैं, यानी कि ट्रिगर के एक ट्रिगर गार्ड का फॉर्म बना देते हैं, तो उसमें क्या होता है, जो आपकी कार्ट्रिज आपकी आपका चैम्बर को लोड करने के लिए आपकी जो कार्ट्रिज होती है वो चैम्बर में पहुंच जाती है, ठीक है। तो ये किस तरह से होता है, इसके लिए मैं एक छोटी सी वीडियो क्लिप, जैसे मैंने बोल्ट एक्शन की सेंड करी थी, सिमिलरली वैसे ही एक मैं आपको और इसके लिए लीवर एक्शन के लिए एक छोटी सी क्लिप सेंड कर दूंगी हमारे टेलीग्राम चैनल एंड फेसबुक पेज पर। तो वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं, वहाँ से आपको बहुत अच्छे से चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। सो यहाँ तक आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि ये किस तरह से वर्क करता है। एंड अभी हम आगे मूव करते हैं एंड यहाँ पर पॉइंट टू पॉइंट हर चीज़ लिखी हुई है, जो चीज़ मैंने अभी तक आपको बोल के समझाया है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, when the lever is brought to its normal position, नॉर्मल पोजीशन का मतलब ये है कि जो आपका लीवर है वो लीवर आपके ट्रिगर के ट्रिगर गार्ड की जैसे अपनी पोजीशन पर है, ठीक है। तो उसमें जो वो होती है आपके लीवर की नॉर्मल पोजीशन, तो जब आपका लीवर आपकी फायरआर्म की नॉर्मल पोजीशन पर होता है तो उसमें क्या होता है, रॉड प्लेस the live cartridge in the chamber and the carrier block takes its original position and the firearm is ready to fire। मतलब कि यहाँ पर आप वापस से हम वहीं पे डायग्राम पर चलते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जब आपका जो लीवर यहाँ पर ना होकर यहाँ पर होता है, दैट मीन्स इसको पूरी तरह से कवर करता है, इस तरह से कुछ आपका लीवर होता है। तो उस कंडीशन में क्या होता है, जो आपका चैम्बर होता है, चैम्बर में आपकी कार्ट्रिज जो होती है वो हाउस हो जाती है, कार्ट्रिज अपनी जगह पर प्लेस हो जाती है। यहाँ से निकलकर जो कार्ट्रिज होती है वो यहाँ पर पहुँच जाती है। उसके लिए यहाँ पर एक अटैचमेंट रहता है, एक एडिशनल रॉड का, वो रॉड इसी से अटैच रहती है, जैसे कि ये वाली आप देख रहे हैं। तो यही रॉड यहाँ पर आ जाती है एंड इसको यहाँ पर लेकर वापस से ऊपर की तरफ पहुँचा देती है। मतलब कि जब आप यहाँ पर था लीवर, इस जगह पर था लीवर, इसको आपने पीछे की तरफ पुश किया, पीछे की तरफ आप ले गए, तो उस कंडीशन में क्या हुआ, जो आपकी रॉड थी वो नीचे की तरफ आके आपके कार्ट्रिज को लेकर वापस से ऊपर की तरफ पहुंच जाती है, ठीक है। तो जब आप इतना मूवमेंट करते हैं, इतना वाला मूवमेंट, तो उस कंडीशन में आपकी जो रॉड, आपकी जो कार्ट्रिज होती है वो चैम्बर में पहुँच जाती है। इसके बाद में अभी हम वापस से आगे पहुंच जाते हैं, उसमें देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है, ठीक है। तो आपकी जो चैम्बर होता है वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन पर पहुंच जाती है, जहां पर उसको फायरिंग करने के लिए रखना होता है, ठीक है। एंड जो आपका फायरआर्म होता है वो आपका फायरिंग करने के लिए रेडी होता है। फिर आपको कुछ नहीं करना होता है, ट्रिगर को पुल करना होता है एंड आपकी फायरिंग का बाकी सारा जो कुछ होता है वो सारा का सारा सेम चलता है एंड आपकी फायरिंग हो जाती है, ठीक है। इसके बाद में जब आपने फायरिंग कर ली, वहाँ पर आपके पास बचा एम्प्टी कार्ट्रिज केस। उस एम्प्टी कार्ट्रिज केस को अगर आपको फायरआर्म से रिमूव करना है, उसके लिए क्या करना होता है, आपका जो लीवर होता है उसको आपको फॉरवर्ड पुश करना होता है, मतलब आगे की तरफ आपको पुश करना होता है। तो जो रॉड अटैच होती है आपकी बैरल के नीचे साइड में एंड बैरल के साइड में,
तो वो क्या होती है, वो आपकी बैकवर्ड जाती है एंड जो फायर्ड कार्ट्रिज होता है उसको एक्सट्रैक्ट कर देती है, उसको वहाँ से बाहर निकाल देती है। एंड फिर से जब आप लीवर को बाहर पीछे की साइड में पुश करते हैं तो जो आपकी कार्ट्रिज होती है वो आपकी दूसरी कार्ट्रिज, जो आपकी अनयूज्ड कार्ट्रिज होती है, वो आपके चैम्बर में पहुंच जाती है एंड फायर आर्म को कॉक कर देती है। मतलब यहाँ पर बेसिकली दो ही मूवमेंट होते हैं। एक होता है आपका पीछे की तरफ जब आपको अपने फायर आर्म को कॉक करना होता है, उसको लोड करना होता है। दूसरा होता है आपके जो लीवर होता है उसका फॉरवर्ड मूवमेंट, आगे की तरफ मूवमेंट होता है, यानी कि आपको लीवर को पुश करना होता है। तो उससे क्या होता है, जो आपकी जो एम्प्टी कार्ट्रिज केस होती है, जो फायर्ड कार्ट्रिज केस होती है, वो आपके फायर आर्म से बाहर निकल जाती है। ठीक है, तो इस तरह से आपकी वर्क करती हैं कुछ लीवर एक्शंस वाली फायर आर्म्स। आई होप आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा कि लीवर एक्शन वाले फायर आर्म्स किस तरह से वर्क करते हैं। जब आपको मैं वो छोटी सी वीडियो क्लिप भेजूंगी तो वहाँ से चीज़ें आपको और अच्छे से समझ में आ जाएंगी, तो उस वीडियो को ज़रूर से देख लीजिएगा, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हो जाएगा। ठीक है, सो यहाँ पर मैंने आपको लीवर एक्शन के बारे में हर एक पॉइंट के बारे में बता दिया है। वैसे ये नेट के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एक्शन उतना इम्पॉर्टेंट नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी कई बार ये सारी चीज़ें आपको जनरल नॉलेज के लिए पता होना चाहिए। अगर आप मास्टर्स या फिर बैचलर्स की स्टूडेंट हैं तो उस कंडीशन में आपके लिए ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपके एग्जाम्स में इस तरह से क्वेश्चंस आ जाते हैं तो वहाँ पर आपको लिखने के लिए ये बेनिफिशियल हो जाएगा। ठीक है, एंड आपको वहाँ पर बेसिकली जनरली लेंदी क्वेश्चंस लिखने होते हैं, आंसर्स लिखने होते हैं, तो उसके लिए आपको इन्हीं को इलेबोरेट कर देना होता है थोड़ा सा, एंड वो आपका लेंदी क्वेश्चन बन जाता है, आंसर बन जाता है। ठीक है, सो आई होप यहाँ तक आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। फिर भी किसी भी तरह का कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई आपको ज़रूर से दे दूँगी। एंड साथ ही साथ फेसबुक पेज एंड टेलीग्राम चैनल को ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर मैं जो वीडियो क्लिप भेजूँगी वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी, तो इसके लिए ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। ज्वाइन करने के लिए क्या करना है, आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा हमारे टेलीग्राम चैनल एंड फेसबुक पेज का, वहाँ से आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं। उस लिंक पर क्लिक करते ही आपके सामने दोनों ही चीज़ें ओपन हो जाएंगी। ठीक है, एंड वीडियो पसंद आ रहा है तो उसको लाइक तो करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चैनल को, इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ में। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे फॉर डेली अपडेट्स। एंड एट लास्ट, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग मी हियर।